दोस्तों आप जान के हैरान हो जाएंगे कि महाराष्ट्र के एक किसान ने 30 करोड़ रुपए का हेलीकॉप्टर ले लिया। चलिए इस किसान के बारे में डिटेल से जानते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमें आपके प्यार की बहुत जरूरत है। दोस्तों इन किसान का नाम है जनार्दन भोइर। इनका रियल एस्टेट का काम है, डेयरी का काम है और खेती का काम है बहुत बड़े एरिया में। इन्हें बिजनेस के सिलसिले में अन्य राज्यों में भी जाना पड़ता था कहीं ना कहीं, तो इनका समय बर्बाद होता था। इसलिए इन्होंने जो है हेलीकॉप्टर लिया है अपनी खेती की निगरानी करने के लिए, और अपने बिजनेस के सिलसिले से इधर उधर अन्य राज्यों में जो जाना पड़ता है उसके लिए इन्होंने हेलीकॉप्टर लिया है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।